फ्रेंड्स, मैं हूं मोनी और आप लोग देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल बर्ड्स लवर मोनी। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को आज दिखाने जाऊंगा कि मेरे बाजिश ने आज कितने अंडा ले किया। तो मैं दिखा देता हूं आप लोगों को। ये देखिए 7 नहीं 6 अंडा ले किया। और ये वाला पेयर जो है इसने अभी तक कोई भी अंडा नहीं लेके आया। तो मैं अभी आप लोगों को दिखाऊंगा मेरे फिंचेस का रिज़ल्ट। तो मेरा फिंचेस का केज अभी इधर है, तो मैं एक बार चेक करके देखता हूँ। आप लोग भी देखिए, मेरे फिंचेस भी अंडा ले किया। ये देखिए 1 2 3 अंडा ले किया। ये जो जिसका चोंच लाइट ऑरेंज है वो फीमेल है, और जिसका चोंच डीप ऑरेंज है मतलब ज़्यादा गाढ़ा टाइप का है वो वाला मेल है, और इसने 3 अंडा ले किया। तो फ्रेंड्स, मैं और क्या क्या मेडिसिन देता हूँ ये सब वगैरह मैंने आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ एक सब्सक्राइब कर दीजिए, और उसके पास जो बेल बटन है उसे भी दबा दीजिए, ताकि मैं आप लोगों को इस बात के बारे में और नया नया इन्फॉर्मेशन दे सकूं।